हेलो गाइस, तो ये है अपनी एक्सट्रीम 250R और आज की वीडियो में हम इसकी एक प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं। आपने मेरी हर वीडियो में देखा होगा कि मैं कहता हूँ कि इसका ये वाला पैनल जो है ये रैटल करता रहता है, मतलब वाइब्रेट करता है। जैसे भी आप किसी भी गियर पे आप चल रहे होंगे और आप गियर चेंज करोगे तो उस टाइम में बहुत वाइब्रेट करता है और इस रैटलिंग की वजह से भाई बहुत ज़्यादा इरिटेशन होती है। बाइक चलाते टाइम और जो फील है इस बाइक को रन करने का वो सारा खराब हो जाता है। तो आज हम इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने वाले हैं, वो भी सिर्फ 10 रुपए की एक डबल साइडेड टेप की मदद से। तो भाई वीडियो को पूरा देखना, और अगर आपके पास भी एक्सट्रीम है तो आप भी ये प्रॉब्लम एक्सपीरियंस तो कर ही रहे होने भाई, क्योंकि हर एक्सट्रीम में यही प्रॉब्लम है, सभी एक्सट्रीम्स में है ये प्रॉब्लम इस पैनल की। और जिस पैनल की मैं बात कर रहा हूँ ये है भाई वो पैनल, देखो। तो चलो गाइस, अब इसको ठीक करेंगे और उसके बाद आपको रिजल्ट दिखाते हैं इस टेप को लगाने के बाद कैसा रिजल्ट आता है। और सारी जगह नहीं लगेगी, ये लॉक को छोड़ के लगानी है, तो वीडियो को पूरा देखना। गाइस, आपको एक टूल किट भी बाइक के साथ मिली होगी और इस टूल किट को ओपन करते ही आपको इसके अंदर एक एल की दिखेगी ऐसी। तो उसके यूज से आप मतलब इसको, ये वाला नट है, इस नट को खोलेंगे तो ये नट आपको निकल आएगा और नट को भाई संभाल के रख देना और ऐसे निकालोगे तो ये पैनल बाहर आ जाएगा। अब देखो गाइस, हमें इसके कनेक्शन कुछ भी नहीं करने हैं लूज, ना इसकी तारों के साथ बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। ये जो लॉक है इन लॉक्स पे नहीं लगानी है टेप, इन लॉक्स को छोड़ देना है, क्योंकि ये लॉक्स यहाँ से टाई अप होंगे तभी अंदर जाएगा। और अब हम इस पे डबल साइडेड टेप अप्लाई करते हैं, उसके बाद देखते हैं। तो यहाँ से हम अप्लाई करना स्टार्ट कर रहे हैं इसको, और बिल्कुल अच्छे से लगानी है ताकि ये छूटे ना भाई, और सीधा लगाना। एक साइड तो लगा दी हमने गाइस, ऐसा कुछ लग रहा है। तो गाइस तीनों साइड हमने अप्लाई कर दी है टेप। अब देखते हैं एक बार चढ़ा के, अगर ठीक बैठेगा तो ऐसे ही ठीक है, नहीं तो यहाँ पे भी लगा लेंगे थोड़ी थोड़ी, अगर मतलब रैटलिंग आएगी बाद में। तो हमने कोई भी इसका कनेक्शन नहीं छेड़ा है, जैसा है वैसा ही छोड़ा है सब कुछ। और एक बार इसको ऐसे ही बिठा के देख लेते हैं, पहले बैठता है, फिर उसके बाद इसकी ये वाली टिप्स जो दूसरी साइड होती है टेप की वो वाली निकाल लेंगे। और छोटा सा, और एक इस साइड तो ठीक है, तो एक छोटा सा। अब सारी टेप को आप रिमूव कर सकते हो करके ऐसे पकड़े रखना गाइस यहाँ से, ताकि ये बढ़िया तरीके से सेट हो जाए आपका। और गाइस आप देख पा रहे होंगे, बस एक यहाँ पे थोड़ा थोड़ा दिखाई दे रहा है ये। इसके लिए अगर आप करना चाहते हैं कुछ तो आप ब्लैक कलर की टेप यूज कर सकते हैं। तो गाइस ऐसे कुछ आप अपनी एक्सट्रीम की इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। और तो कैसी लगी आपको वीडियो जरूर से बताना गाइस कमेंट्स में। और गाइस अगर ये वीडियो पसंद आई होगी तो एक लाइक शेयर जरूर से करना, और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना भाई, क्योंकि ऐसी ही बहुत सारी मजेदार वीडियो लेके आने वाले हैं हम।